नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे YouTube चैनल टेस्टी फूड टेक पर। आज मैं आपसे शेयर करने जा रहा हूँ अफ़गानी पनीर की रेसिपी। तो चलिए, उसके लिए मैंने कुछ तैयारी की है, बता देता हूँ। ये आधा किलो मैंने लिया है पनीर, और इसको इस तरह क्यूब में मैंने मीडियम साइज में कट कर लिया है। और इसके अलावा मैंने एक 800 ग्राम प्याज ली है, इसको रफली काट लिया है। 4-5 छोटी सी हरी मिर्चें ली हैं, जिसको बीच में से मैंने कट कर लिया है। और थोड़ा सा मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट है, इसमें मैंने अदरक की मात्रा थोड़ी सी कम रखी है, ये लिया है। तो सबसे पहले हम करेंगे पनीर को मैरिनेट। मैंने ये बॉल लिया है और इसमें जितना भी मैंने पनीर काट के रखा है वो सब इसमें ट्रांसफ़र कर देता हूँ। पनीर के पीस छोटे हैं, थोड़ा सावधानी से करना पड़ेगा, कहीं ऐसा ना हो कि सारा पनीर ये हमारा टूट जाए। सबसे पहले थोड़ा सा नमक है, ये डालता हूँ मैं। और डालेंगे 1 चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट जो मैंने बनाया है। ये 1.5 चम्मच करीब डालता हूँ मैं काली मिर्च का पाउडर है। 1.5 मिर्च मैं इसलिए ले रहा हूँ 1.5 चम्मच, क्योंकि मेरा पनीर की मात्रा थोड़ी सी ज़्यादा है, आधा किलो पनीर है मेरा, तो इतना तो लगेगा। और अब डालते हैं इसमें थोड़ा सा कसूरी मेथी क्रश करके। और अब डालते हैं थोड़ा सा हरा धनिया, हरे धनिया की पत्तियां हैं, उनको मैंने बारीक काट लिया है। और इनको एक जेंटल तरीके से मिक्स कर लेते हैं। और ये ध्यान रखना है कि हमारा पनीर के पीसेस टूट ना जाए। या तो आप इस तरह से आप थोड़ा सा कर दीजिए, सारी चीज़ें मैरिनेट हो जाएंगी। मैं इसमें 1 चम्मच एक गरम मसाला है, ये भी डाल देता हूँ। मैरिनेशन में बहुत ज़्यादा मसाले इस्तेमाल करने की अभी ज़रूरत नहीं है। अब ये मैरिनेशन को थोड़ी देर के लिए हम छोड़ देते हैं, रख देते हैं। अब देखिए, मैंने एक पैन लिया है और इसमें थोड़ा सा मैं कुकिंग ऑयल डाला है। इसको थोड़ा सा गर्म होने देते हैं हल्का सा। अब इसमें डालते हैं एक आधा चम्मच जीरा। जीरा रोस्ट हो गया है। अब जो हमने रफली प्याज काट के रखी थी वो इसमें डाल देते हैं। प्याज की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से भी ले सकते हो। अगर आपको ग्रेवी ज़्यादा बनानी है तो थोड़ी सी मात्रा बढ़ा सकते हो, ग्रेवी कम बनानी है तो प्याज की मात्रा कम कर सकते हो। लेकिन अगर आधा किलो आपका पनीर है तो कम से कम 700-800 ग्राम प्याज आपकी होनी चाहिए। अब जो हरी मिर्च मैंने काट के रखी थी वो भी डाल देता हूँ। गैस की फ्लेम को मैंने मीडियम ही रखा है। अब इसमें डालते हैं थोड़ा सा नमक। नमक प्याज को गलाने में हेल्प करेगा, ज़्यादा नहीं डालनी है। अब इसको थोड़ा सा ढक देते हैं। प्याज को हमें ब्राउन नहीं करना है, बेसिकली थोड़ा सी ये ट्रांसपेरेंट होने लगे, बस इतना ही हमें कुक करना है। सिर्फ 1-2 मिनट के लिए हम इसको ढक के पकाएंगे। हमें ये ध्यान रखना होगा कहीं प्याज नीचे हमारी लग ना जाए। अब देखिए, प्याज हमारी पक चुकी है जितनी हमें पकानी थी। इससे ज़्यादा यदि इसे पकाएंगे तो ये ब्राउन होने लगेगी, इसका कच्चापन निकल गया है, गल गई है ये प्याज हमारी। गैस की फ्लेम को मैं बंद कर देता हूँ। अब इसमें से सारी प्याज मैं एक बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेता हूँ ठंडा करने के लिए। अब इसमें से सारी प्याज मैंने निकाल ली है। थोड़ा सा तेल इसमें बचा है, थोड़ा सा तेल और मैं इसमें ऐड करता हूँ। अब जो पनीर मैंने मैरिनेट के लिए रखा था वो इसमें डाल देता हूँ, एक एक पीस करके। इस पनीर को बस थोड़ा सा रोस्ट करना है, बहुत ज़्यादा नहीं करना है। मेरे पनीर की मात्रा ज़्यादा है
अगर आप करें तो उसको 2 बैच में करें तो ज़्यादा बढ़िया है। मैं फिर भी सावधानी से इसको पलटने की कोशिश कर रहा हूँ, नीचे का पनीर ऊपर आ जाए। देखिए पनीर जितना मुझे रोस्ट करना था उतना हो गया है, ज़्यादा करूँगा तो और ख़राब हो जाएगा। मैं गैस की फ्लेम को बंद करता हूँ और उसमें से पनीर के सारे पीस निकाल लेता हूँ एक बॉल में। अब जो प्याज हमने फ्राई करके रखी थी ठंडी हो गई है। अब मैं इसको मिक्सी की जार में डाल देता हूँ। अब देखिए सारा प्याज मैंने मिक्सी के जार में मैंने ट्रांसफ़र कर लिया है। अब इसमें डालता हूँ लगभग आधा कप से थोड़ा सा ज़्यादा दही। दही ये खट्टा नहीं होना चाहिए और ना ही ये बहुत ज़्यादा पतला होना चाहिए, इसलिए मैंने इसका एक्स्ट्रा जो मॉइस्चर है वो निकाल दिया है। अब यहीं पे एक छोटा सा काम मैं ये करता हूँ, लगभग 1 चम्मच डालता हूँ उसमें धनिया पाउडर। नमक प्याज में पहले ही डाल चुका था। थोड़ा सा यहाँ आप चाहो तो काली मिर्च डाल सकते हो, लेकिन मैं डालूंगा उसको बाद में। और थोड़ा सा डालते हैं इसमें चाट मसाला, चम्मच है चाट मसाला। अब इसका एक अच्छा सा पेस्ट बना लेते हैं। दही और प्याज का जो पेस्ट बना रहा हूँ उसमें धनिया दिखाना मैं आपको भूल गया, तो मैं अब ये धनिया भी डाल देता हूँ उसमें। अब देखिए दोस्तों फिर से मैंने वही बर्तन लिया है, थोड़ा सा तेल पहले था, हल्का सा और मैंने ऐड किया है इसमें। अब इसको गर्म होने देते हैं। थोड़ा सा खड़ा मसाला लिया है मैंने, इसमें 4-5 लाल सूखी मिर्चें जिनको मैंने तोड़ लिया है, थोड़ी सी काली मिर्च, 3-4 लौंग है, एक टुकड़ा दालचीनी का है और एक तेज पत्ता है, ये हम डाल देते हैं। अब देखिए जो पेस्ट मैंने बनाया था प्याज का दही का वो इसमें डालता हूँ। अब इस समय गैस की फ्लेम आपको कम ही रखनी है क्योंकि इसमें दही मिला हुआ है। वैसे तो अच्छे से मिक्स हो गया है, लेकिन कभी कभी दही फटने के चांसेस हो जाते हैं। गैस की फ्लेम को लो ही रखो थोड़ी देर के लिए, अच्छे से इसे मिक्स कर लेते हैं। अब देखिए यहाँ पे एक आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर डाल रहा हूँ मैं, और यहीं पे थोड़ा सा डालेंगे गरम मसाला और धनिया पाउडर। अब इसमें डालता हूँ थोड़ा सा गरम मसाला, इसे अच्छे से मिक्स कर देते हैं। अब जार में जो थोड़ा सा पेस्ट लगा रह गया था, हल्का सा पानी डाल के ये भी डाल देता हूं। अब इसको मीडियम आंच पर एक 10 से 15 मिनट के लिए इसको पकने देते हैं। अब दोस्तों यहीं पर आप इस ग्रेवी को थोड़ा सा टेस्ट करके देख लो, आपको नमक वगैरह कुछ ऐड करना है तो कर सकते हो, मैंने चेक कर लिया है। अब इसमें ज़रूरत नहीं है कुछ भी ऐड करने की। अब जो हमने पनीर निकाल के रखा था वो इसमें ऐड कर देते हैं। अब लगभग 7-8 मिनट के लिए लो फ्लेम पर इसको हल्का सा पकने देते हैं। तो देखा दोस्तों कितनी जल्दी ये हमारी अफगानी पनीर की सब्जी बनकर तैयार होती है। तो उम्मीद है आपको ये मेरे वीडियो अच्छा लगा होगा, तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, और यदि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।